في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 يا مولاتي يا سيدتي أغيثني اللهم إني أسألك بحق عاصية بنت مزاحم عاصم في أداء الحسين الصلاة والسلام يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة القائم آل محمد مجلس ادا محنت و انصراف عبادات ذکر پاک دی قبولیت دی خاطر باواز بلند صلوات اگر زحمت نہ سمجھو تو تھوڑا تھوڑا اس قدر اگے آ جاؤ تاکہ مجلس دا ماحول بن جائے درود بھی پڑھ دیا وہ جڑے پیچھے صاحبان تشریف فرماؤ صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل ولیک الفارج مالک زندگی دراز فرماؤ بانیان حصہ داران سادات عظام مومنین و مومنات اہلیان علاقہ دے وسعت رزق دی خاطر بھی باواز بلند صلوات ہر مجلس وچ ہر ممبر تے گل ضرور کرنا جنہاں مرضاں دا علاج دنیا دے کسے ہسپتال وچ نہیں انہاں لا علاج مرضاں دی علاج گاہ دا نام ہے مجلس حسین علیہ السلام اپنے اپنے بیماروں نو شامل فرماؤ بالخصوص بالخصوص جنہاں صفیہ زادہ اہتمام کیتا انہاں دے جتنے مریض نے جلد صحت یابی دی خاطر باواز بلند صلوات بھائی جان اللہ دی کائنات تے دو وقت بہت قیمتی بہت نایاب یقیناً انہاں دو قیمتی وقت ہے جو ایک وقت ہے جڑا مصلح عبادت تے گزرے دوسرا وقت ہے جڑا مجلس شب گزرے اس قیمتی اور نایاب وقت دے اندر اپنے اپنے مرحومین نو شامل فرماؤ بالخصوص اس نگری دے جتنے سادات و مومنین اس دنیا تو جا چکے انہاں نو شامل فرماؤ بالخص بالخص جنہاں صفیہ زادہ تمام کیتا میرے بھائیاں دے جتنے اس دنیا تو جا چکے بلندی درجات دی خاطر پر خلوص صلوات ساریاں دعاواں دی آخری دعا ہر دکھی دل دا مداوا ہر شیعہ دل دی صدا اس دور دی سب تو بڑی اور اہم ضرورت اول و آخر ایک صلوات واجباً امام زمان علیہ السلام دی آمد و سلام دی واسطے پڑھو اللہم اعوذ باللہ من الشیطان بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي نور قلوبنا بمصائب الحسين صلوات احباب اہل بیت حاضرین مجلس شرفائے علاقہ بزرگان بہت ہی واجب الاحترام میرے سنی شیعہ صاحبان دعا ہے خالق و مالک اللہ تمام احباب دا صفے ازات ٹرایا قبول و منظور فرماوے جتنے بھی محبان آل محمد دور نزدیک تو سفر کر کے بارگاہ امام صفے ازات ٹرایا میرا وارث زمین و زمن مولا مالک ممکنات مولا قدم قدم تے تھوڑے میرے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرماوے میرا مالک ممکنات مولا بھائیاں دی بچھائی صفیہ زا یہ محنت خلوص والی ڈیوٹی اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے اور اس دا اجر عظیم عطا فرماوے اس ذکر دا صدقہ ارسلان گوندل دی زبان وچ میرا مالک اس تو زیادہ تاثیر عطا فرماوے عرشاں دے بخت عطا فرماوے اجازت میرے صاحبان نوکری دا آغاز کیتا جائے
तादाद काफ़ी है तो माशाल्लाह तादाद के मुताबिक एक सलवात इस कदर बुलंद पढ़ो जो दुआवां कबूल हो जावे अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु मुहम्मद वलियकल फरज। बल्कि ये मोमन ने पाकां दा मुहिब मालकां दे मनन वाले शीए बलख दे रहण वाले बलख इस दा वतन ने उत्थों दे रहण वाले पाकां दे मनन वाले शीए मालकां दा मुहिब ए ताजर है बेसिकली ताजर तजारत के हवाले नाल इसका पेशा है। दुनिया की मार्केट फिरदा उत्थों चीज़ खरीदी अगे वेची उत्थों खरीदी अगे वेची उत्थों खरीदी अगे तवज्जो च बैठो मेरे सर यानी ताजर है तजारत के हवाले नाल इसका पेशा है। ये दुनिया दी मार्केटां फिरदा है इसनों जित्थों कोई शय पसंद आती है बाज इसके कोल एक स्पैशल सफेद रंग का रुमाल है इसनों मार्केट चो जित्थों कोई शय पसंद आती है जो खरीद लैंदा है खरीद के उस सफेद रंग के रुमाल लपेट के महफूज कर लें कोशिश करता ही हर साल आखिरी क्याम मैं मदीने करा मेहरबानी समझ आवे तो थोड़ा थोड़ा तावन एक कोशिश करता ही हर साल आखिरी क्याम मैं मदीने करा वक्त इमामत अली जैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम सलवात सारे साहिबान सल्लल्लाहु मुहम्मद वाले मुहम्मद इसनों जित्थों कोई शय पसंद आती है वह खरीद के उस रुमाल महफूज कर लें फिर जदन जाता ही मदीने जाके सैयद साजदीन इमाम तोहफा दें सरकार कबूल करते हैं खुश होंगे एक दिन इसनों अपने घरों कोई शय पसंद आ गई परेशान तो नहीं बैठे इसनों अपने घरों कोई शय पसंद आई इस रुमाल कढ़िया रुमाल कढ़ के इस इंज करके बिछाया वह शय चा के इंज लपेटता पिया ही तो बीवी इस पास वेख क्या ये की आ मैं चेहरे वेखने जी कौन कौन मेरे नाल है तो कौन पिछे रह गया उस आख्या ए की आ शाला संगत नहीं कमन उस आख्या ए की आ उस आख्या मैं समझना मेरे इमाम के हवाले नाल चीज़ अच्छी होएगी अपने इमाम को तोहफा देंगे बीवी मत्थे ते वट पा के आती जदन की मेरी डोली तेरे वेड़े आई है तू ही लै जाना मैं नहीं वेख्या मदीने वाली तेन भी कुछ दी इन्ह हाथों की खैर हो गई अल्लाह जिंदगी दरास सुनो उस आख्या मैं नहीं वेख्या मदीने वाले तेन भी कुछ है दी है बीवी के मुँह से हाथ रख क्या खबरदार मेरा किबला है मेरा कब है मैंने जो चाहे आख सकनी है मेरे इमाम के बारे गल नहीं करनी इतना खूबसूरत जुमला जरा बल्कि ने बीवी ने आख्या जनाब न सुनावा तो जनाब के हां ठर जावन बीवी के पास वेख क्या शुक्र कर असी दुनियादारी के तोहफे वो अरश दे वारस कबूल कर हाथों की खैर अल्लाह जिंदगी दराज उस आख्या कितने असी तो कितने जन्नत दे मालक खबरदार अज दे बाद गल ना करी साडे वास्ते ये अज़ाज़ थोड़ा है कि साढ़े दो टके दियां शैवां वो जन्नत दे मालक कबूल कर लैंदे खबरदार अज दे बाद गल लो जी गल होई अपने घर अपने वतन ते अपने वेड़े गल मुक गई थोड़ा जहा बहस हुई लड़ाई झगड़ा होया बीवी मियाँ बीवी के दरम्यान एक गल मुकी ये उठिया वह शह चाई चुम के सीने नाल लाई क्यों इस इलाके वाले अगे आम आई हुण निस्बत इमाम नाल है हाय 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 मेहरबानी जी मेहरबानी सारे भाई हाथ उच्चे हाय दरे अल्लाह जिंदगी दे इस चा के सीने नाल लाई टुरिया जी बलख तू मदीने आया आ के सरकार दी बारगाह दो जानू बैठा कदम बोसी की बादशाह सलाम फरमा मेरा भी सलाम सलाम दे बाद इस तोहफा पेश किया मेरे इमाम ने तोहफा कबूल किया खुश होए जोहरैन का वक्त आई जदन ये मेरे इमाम दे कोल मेहमान खाने च बैठे मेरे तो पहले बावेरी मैं दुआ हासिल की उन्होंने को वारस और विरासत कुरान और अहले बैत का तकाबल जड़ा अल्लाह ने दसिया जड़ा नबी पाक दस गए वह पढ़ के गए वह मौजू जनाब के जहन बाकी है तो मेरा दिल मैं भी यही दो सत्रह जनाब न सुनावा वो आया हूँ वारस की है विरासत की है कुरान की है अहले बैत की है जहन रखना जी ये आया जोहरैन का वक्त आई जदन ये तोहफा दे के मेरे इमाम दे कोल जदन मेहमान खाने च बैठे या मेरे बादशाह उसके पास वेख के दिन बल्कि जी मौला बल्कि नमाज का वक्त है जी बादशाह चल उठ नमाज पढ़िए अल्लाह अकबर और इसका रुतबा इसका मकाम बाबा जी वेखना जिस सैयद उस साजदीन के पिछे सजदा किया अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ए नमाज तो फारग हो के फिर उत्थे दोबारा मेहमान खाने च आके बैठे या मेरे इमाम का एक नौकर आया एक सहाबी आया करीब आया बादशाह सलाम फरमा मेरा भी सलाम बादशाह खाना तैयार है खाना मैं ला देता है मेरे इमाम फरमाते हैं ठीक है एक आफताबा पानी दा एक खाली बर्तन इत्थे रख दे तू चला जा अच्छा वड्डियां दे नौकर वड्डे ही होंदे
इशारा इमाम का समझ गया। उस इमाम के हुक्म की तामील एक बर्तन पानी का एक खाली बर्तन इत रख के आप चला गया मेरे इमाम बल्खी दे कितनी दाद दे भाई कितनी दुआ जुमले के बाद अंदाजा हो गया इमाम बल्खी के पास वेख क्या देने बल्खी जी मौला फरमाते हैं बल्कि खाने का वक्त है चल उठ मैं तेरे हाथ दुआवा आया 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 मौला तुसी मेरे हाथ चौंक गया सख्ते च आ गया मौला तुसी ते मेरे हाथ फरमाते हैं हाँ मौला तुसी सरदार हो ते मैं नौकर हाँ सरदार ते नौकरां दे हाथ नहीं दवांदे मौला मुस्कुरा के फरमाते ने ओ गल ठीक है लेकिन इस टाइम मैं सज्जाद का मेहमान ते तू मैना भाई साढ़े नाने की शरीयत का हुक्म है ना मेहमान की मेहमान नवाजी करो चल उठ मैं तेरे हाथ दवाऊँ आदे बादशाह वड्डे सरदार नौकरां दी मान लेंदे की आखना चाहने आदे बादशाह कदी अज ये एजाज़ मिन दियो ना मैं तुहाडे हाथ दवाऊँ बादशाह अपने वतन ते जाके अपने संगतियां च बह के मैं फख्र कर सा मैं ओ हाँ जिस जहरा दे पुत्र दे हाथ दो अल्लाह अल्लाह इमाम फरमाते हैं चल आ फिर हाथ दोइए हुण वेखना जी मेरे आले पासे हालत केड़ी है मंजर केड़ा है थले खाली बर्तन उत्ते मेरे इमाम ने हाथ किते आफताबा पानी दा नाप के बल्कि खलोते परेशान तो नहीं बैठे थले खाली बर्तन इमाम ने हाथ किते इंज ये आफताबा पानी दा नाप के बल्कि खलोता है मेरे इमाम ने इमामत वाली नज़र चाहिया तो बल्कि दे पास वेख्या दिन बल्कि पानी पा हाथ धोई हुण मैं जुमला इंज याद रहना इस पानी पाना शुरू किया पानी आफताबे चो निकल के सिद्दीका मां दे सिद्दीक पुत्र दे हाथ चुम के थले तश्ते च बैठ आता है अल्लाह ये पानी पाई जा रहे ये बल्कि पानी पाई जा रहे इमाम हाथ धोई जा रहे ने इमाम दे हाथ चुम के पानी थले खाली बर्तन जा रहे अचानक मेरे बादशाह नज़र चाही तो इस पास वेख के आते हैं बल्कि जी मौला जी आका फरमाते हैं बल्कि थले बर्तन च की है मौला पानी मौला मुस्कुरा के फरमाते हैं पानी नहीं गौर नाल वेख याकूत अल हमरात सुरख मोती थोड़ा मैनेज करो जी इसमें इको थोड़ी काम करो इसकी सुरख मोती ने आधा जदन पहले पाया तो पानी आई जदन मेरे इमाम फरमाए ने सुरख मोती आधा मेरे वेद्या वेद्या वह पानी सुरख मोती ही तब्दील हो गया इमाम फरमाते हैं फिर पा हीरे बन गए फिर पा जवाहरात फिर पा अकीक फिर पा जमुर तवज्जो च बैठे ये पानी पाई जा रहे पानी मुख्तलिफ नगीने बनते जा रहे हैं इधरों पानी मुकया वह बर्तन फुल होया नगीनिया नाल भर गया मेरे इमाम इस दे पास वेख कहते हैं बल्कि कोई कपड़ा बर्तन चादर है तेरे को अच्छा न्याज इमाम दी सारे खाते हो न्याज इमाम दी खाना सवाब है और मंग के खाया करो टुर के खाया करो इस दे जर्रे जर्रे भी शिफा है मैं जुमला कहते जनाब दे चेहरे वेखा कौन कितने बैठे थे कौन मेरे नाले सिलाके वाले आबे जम जम तू ज्यादा शिफा लंगरे हुसैनी च ना होवे अल्लाह आदल ही नहीं मेहरबानी जी हैदरे जी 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 तुसी आप फैसला करो मासूम का फरमान सुनाना मासूम फरमाते ने जिस बंदे नू कोई लाइलाज मर्ज लग जाए ना किसी बंदे नू कोई लाइलाज बीमारी लग जाए मासूम फरमाते ने कोई गल नहीं जिस बीमारी का कोई इलाज ना हो बंदा आवे साड़ी मजलस च बह जाए जी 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 मासूम फरमाते ने साड़ी मजलस च बह के उच्चे उच्चे सह लाए असी 14 दामन शिफा हो जाएगी हुण आप फैसला करो जिन्हां दे जिक्र च इतनी शिफा है उन्हां दे लंगर च कितनी शिफा होगी अल्लाह लो जी मेरे इमाम इस दे पास वेख क्या दिन को कपड़ा बर्तन चादर अच्छा साढ़े माशरे का दस्तूर है न्याज भी बनी हो जी कपड़ा बर्तन चादर ना हो रसलान जी की करीद ना लो हूँ तुम नहीं समझना तो कि समझना एन झोली अगर कर ली थी कि मूँह कि न जाए इमाम फरमाते ने कोई कपड़ा बर्तन है ही इस जल्दी के नाल झोली अगे की मासूम फरमाते नहीं हौसले नाल ये तेरे ही ने जा कोई कपड़ा बर्तन लैके आ इस जल्दी के नाल अपनी अबाल हाई अबाद दामन मिट्टी के बिछाया मेरे इमाम ने सारे मोती पा के गठड़ी बना के इस पास वधा के दिन लै इस जल्दी के नाल वसूल की सीने नाल ला के मौला मेरे ने फरमाते नहीं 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 साडे मन्नन वाले अमीन आंदे ने मौला अमानत फरमाते ने हाँ मौला कितने लै जा फरमाते ने अपने वतन से मौला अपने वतन से कितने फरमाते ने अपने घर मौला अपने घर किसनों देव मौला मुस्कुरा के फरमाते ने अपनी बीवी नू मौला अपनी बीवी नू फरमाते ने हाँ अक्सर बलख बह के मैं सज्जाद दे गिले कर दी है अल्लाह अकबर असी कुरान दे बारे सा ना बल्कि असी ओ उथो दी गल एथो सुन लैने अल्लाह अकबर हुण हालत केड़ी है जिसम च लर्जा कैफियत कप कपी गठड़ी सीने नाल ए टुरिया मदीने तो बलख आया अपने दरवाजे ते आके इस दा कलबाब कीता
दस्तक दी, बीवी दरवाज़ा खोलिया तो मत्थे ते हाथ रख के आता जी मेरा सलाम हो जिमें मुरीद मुर्शिदा सलाम कर दिन बीवी के सामने जी मेरा सलाम हो सके खैर हो मैं अगली हाँ इस लहजे च अगे सलाम सलाम कद नहीं उस आख्या बस मुकदर वाली है तनु सलाम है उस आख्या गल तो दस उस आख्या गल की दसनी है तनु सलाम है उस आख्या बनया की है गल तो दस उस आख्या बनना की है मैं ठुडे खा खा के लेंदा रहा तू घर बह के गिला करके जन्नत लैंदा उस आख्या मुकदर वाली है कि घर बह के गिला करके जन्नत उस आख्या किवें उस आख्या नेता दियां वे ना मदीने वाले तीन कुछ नहीं देंदे उस आख्या हाँ उस आख्या लै फिर मेरे इमाम मोती भेजे जी मेरे वास्ते उस आख्या हाँ वो गल की ना उन्होंने उत्थे बह के सुन दे ए मेरे इमाम मोती भेजे नहीं प्या दियान मोती लै लै ते आज दे बाद दूर बह के मदीने वाले दे गिले ना करिया कर आओ बिस्मिल्लाह सलवात पढ़ो आले मुहम्मद इजाद ते अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले खुले ईमान अली है दोस्तो दीन दनाद हुसैन है खुश थी गई बंदी हैदर दी जदा पड़ी नमाज हुसैन नारा है हैदरी अल्लाह जिंदगी अंदर आसन तशरीफ फरमाओ के मालिक कलम कलाम जुबान चिस्तु ज्यादा तासीर अता फरमावे बख्त बुलंद होवे मैं थोड़ा हूँ शार्ट करा तो मुकामा तो मैंबर उन्होंने हवाले करा उस गठड़ी चाई इंज सीने नाल लाई उस आख्या ठीक है गल तेरी ठीक है लेकिन बल्कि हाले में मनना कोई नहीं उस आख्या क्यों बाबू जी दुआ उस आख्या क्यों उस आख्या जब तक चेक ना ना करावा ये असल है या नकल है मैं मनना कोई नहीं लो भाई हुण जुमला आ गया तो डाक होंगी है कबूल करो तो मेरे वास्ते दुआ करोगे अज की मजलस का पैगाम और याद रखना जो हुण जुमला पढ़न लगा घर तक नहीं कबर दियाँ कंधा तक कम आएगा ये जिमें बल्खी की बीवी आखे ना जब तक चेक ना करावा असल है या नकल है मैं मनना कोई नहीं ये हक सन भी हासिल है जब तक नहीं पढ़िया अली उन्हें वलीउल्ला चेक करो जब तक नहीं पढ़िया अली उन्हें वलीउल्ला रिसर्च करो जिथे मर्जी चेक कराओ तो इस इलाके वाले जदन पढ़ लिया है पढ़ के हुण बंदियां तो ना पूछो कितने पढ़ना तो कितने नहीं पढ़ना कोई समझ आ रही है अल्लाह जिंदगी दराज फरमाए अल्लाह अकबर सौदा करन तू पहले सोची दे सौदा हो जाए तो फिर या अली या अली जी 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 इस चाई गठड़ी उस आखिया जब तक चेक ना करावा ए असल है या नकल है मैं मनना कोई नहीं दात बने तो मेरे ना बोलने नहीं तो दुआ कर देनी जुमला सफ़र मेरा कंप्लीट हो जाएगा जदन उस आख्या ना जब तक चेक ना करावा ए असल है या नकल है मैं मनना कोई नहीं बीवी दे पासे वेख के अदा जिथे मर्जी चेक करा मैं बनते वेखे दे हाय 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 उस आख्या जिथे मर्जी उस वो आई जल्दी दे नाल आके सुनियारे की दुकान ते बाजार च उस एक मोती कढ़िया उस आख्या वेख के दस ए असल है या नकल हुण जाकरी इशारे दा ना इशारा मैं करने समझ आवे तो फिर मेरे ना बोलना नहीं तो दुआ कर देनी सफ़र कंप्लीट हो जाएगा उस एक मोती कढ़िया उस आख्या चेक करके दस ए असल है या नकल उस बड़े गौर दे नाल मोती वेख्या बहुत बारीकी दे नाल मुशाहिदा करके इस दे पासे वेख के आदा सौदा नहीं करना हाय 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 उस आख्या सौदा माल असल लभ जाए तो सौदा कर लईदा उस आख्या उस आख्या जो मैं पूछे वो दस ये असल है या नकल उस आख्या जी मेरी इो फील्ड है मेरा यो काम है मैं दुनिया की मार्केट फिरना मैं मोती वेचना मोती खरीदना अज ताई मेरी जिंदगी इो जहा मोती आया ही नहीं उस आख्या मैंने इंज लगता है जिमें यह मोती है ही जन्नत उस आख्या वापस लैके गठड़ी बन के जल्दी के नाल अपने घर आइए जिथे खलोता ही बल्कि दे पासे वेख के बल्कि मन गई तू भी सच्चा है तेरा इमाम भी सच्चा है उस आख्या किवें उस आख्या मन गई जड़ा इत्थे बह के जन्नत दे मोती मंगा सकता है कोई दिलों प्यार करे सजाद जन्नत भी दे सकता है सारे भाई हाथ उच्चे अल्लाह जिंदगी दराज फरमावे जिंदगी बाकी तो मुलाकात बाकी अरमान इस गल दे इस घर में किसी समझिया नहीं अगर दुनिया इस वेड़े नूं समझ जाती फिर अलीओ बतूल दियां दियां जंगल च ना रोदियां मैं बिस्मिल्लाह करा जड़ा ज़हन मैं लैके आया अगर बिल्कुल करीब तो शुरू करा तो जुमला इंज बनता है जिंदान ओ मिली है जिसकी छत कोई नहीं मैं बिस्मिल्लाह करा यकीन है मैं जितने टुर आए हो तुसीं रोवण दी गरज़ नाल आए हो तुसीं उन्हां नूं पुरसे देवण आए हो जिन्हां नूं सकियां बहणा नहीं रो सकियां मैं बिस्मिल्लाह करा मैं क्या जिंदान वो मिली है जिसकी छत कोई नहीं कि हाय की है तो कि चुप रह के सुने एक जुमला पढ़ा तो थोड़ी शायद हाय बुलंद हो जाए पिछले साल मैं गया शाम अज दे जिक्र का सदका मेरा मालिक तो अनेक बारी शाम भी खावे
जितने टुर आयो मेरा मालिक एक बारी वो जगह तुम विखावे जिथे अली दियाँ दई बह बह के टुर दियाँ बहु जी जदन मैं गया मेरे नाल भैणा भी आन मेरे नाल माँ भी आई पूरा खानदान मेरे नाल आई बुजुर्ग भी नाल आन इकबाल शौरी मालिक जिंदगी दराज फरमावन साया सलामत रखे जदन असी गए ना साडे नाल किबला साजिद तकवी साहब आ मालिक उन्होंने जिंदगी दराज फरमावे जदन असी जिंदान शाम च दाखिल होए ना जी तुहाडी हाय वास्ते जिंदान च दाखिल होए ना साजिद तकवी साहब बेबस रो पे तो रो के फरमान लगे बेटा जिंदान का यह कोना है जिथे अली दियाँ दियाँ छुप के बह जाते मैं क्या किबला जिंदान तो इतना खुला है जिंदान तो इतना वसी है फिर एक कोने विच क्यों किबला रो पे तो रो के फरमान लगे भावें वसी है लेकिन बेटा जिंदान की छत कोई नहीं फिर अरशां दियां शहजादियां अली दियां दियां जिंदान दे एक कोने विच दीवार दा ओला लैके लुक के छुप के बह जांदियां जिंदान दे अंदर बांधियां अली दियां दियां जिंदान के दरवाजे ते बंद आन प्यो ते पुत्र मौला बाकिर नाल मौला सज्जाद इस इलाके वाले मौला बाकिर ओ मेरा इमाम है जांदा बचपन शाम दे बाजार खा गए जे हाय करो ते जुमला खा मौला सज्जाद ओ मेरा इमाम है जिस अखी नाल भरिया घर उजड़ दिठा है अलहमदुल्ला अलहमदुल्ला मैं सद क्यों एक आंसू आ गया जी एक आंसू की खातर मैन करिए खुदा लानत करे मलाउन ते खुदा इस दी नस्ल तबाह करे इस मलाउन ने सिपाही भेजा जो सज्जाद नू दरबार च पेश किया जाए टुरदे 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 जिमें मेरे इमाम तख्त के करीब आए बेगैरत अपनी जगह तो उठे सज्जाद के पास वेख्या तो सज्जाद जानने मैं तेन क्यों बुलाया इमाम फरमाते ने हाँ मैं वक्त का इमाम मामा तेरे इरादे तू वाकिफ आ लेकिन एक बार बोल के दस ताकि इन्होंने दरबारियों को पता लगे तू क्यों बुलाया सज्जाद के पास वेख के जितने बजुर्ग बैठे हो ना कदीमी अजादार तुहाडी हाय ज़्यादा बुलंद होवे जी सज्जाद के पास वेख्या तो सज्जाद मैं तेन तां बुलाया जो मैंने बाबे का कतल माफ कर दे अज जिंदगी पहली बारी बहु जी अब्बास दे चेहरे ते सज्जाद दे चेहरे ते अब्बास दा जलाल आया जलालत आलिया नजरों नाल इस दे पास वेख कहते ने जानने किसनों कतल किया याद है जी मैं हुसैन नू कतल किया है मेरे इमाम रत रो के आते ने हुसैन नहीं करबला रसूल नू कतल किया और मलाउन तो नहीं जानता मेरा नाना दाउंदा ही हुसैन उम मिन्नी व अना मिन अल हुसैन मोहरे नबूवत दा सवार तू मारिया जबरील दे परां ते सम्मन आला हुसैन तू मारिया आदे सज्जाद मामल मैं देना मावं फुफियां नू ला वतन ते लै जा तेरी कैद रिहाए छोड़ दितियां जी सारियां बातां जिवें मेरे इमाम टुरदे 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 वापस जिंदान च आए आके डिठे सारियां सैयदादियां बाबा जी खलो के वक्त दी हुज्जत दा इंतजार पियां करदियां मेरे इमाम जिवें जिंदान च दाखिल होए ना अली दी वलियत ही इंज करके गौर नाल डिठे अज सज्जाद दियां अखां चों मामूल तो चोखी रात अज चोखा रोना मेरा इमाम टुरदी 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 आलिया करीब आके ना जख्मी हाथ सज्जाद दे जख्मी मुंडे ते रखे ते रो के आदि है सज्जाद क्यों रोना है मारिया ने अम्मा नहीं सज्जाद फिर क्यों रोना है कोई होर शाम है अम्मा नहीं सज्जाद कोई होर जिंदान है अम्मा नहीं सज्जाद कोई होर पेशी है अम्मा नहीं सज्जाद रोंदा क्यों है मेरे इमाम रो के आदि ने अम्मा रोवा ना तो करा ओ मलाउन पिया दे तेरी कैद रिहा है हूँ अली दी धी रो के आदि सज्जाद रिहाइया तो नहीं ना रोवीदा सज्जाद हूँ छुट जो गई है हूँ क्यों रोने मेरे इमाम रो के आदि ने अम्मा अम्मा हूँ रिहाइया का केड़ा फायदा अम्मा ओ ते मर गई है ना जड़ी नेता थी आई सज्जाद मरहबा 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 लो एक मंजिल बुलंद करो ना मैं बिल्कुल वैन दे करीब आ गया अल्लाह अकबर जदन वतन तो टुरी आई सैयदादी कदीमी अजादार तईद करो से जदन वतन तो टुरी आई तरवंजा मामल लैके आई आई मेरी सैन इस इलाके वाले जदन वापस टुरे ने ना जिक्र दे तकदस की कसम है त्रै मामलों का पूर बच गया ई त्रै मामल दो मुहारी एक दा सन छोटा है दूजे की कमर झुकी हुई है मामा फुफियां नू सवार करा के ना मेरे इमाम मुहार हाथ च नपीए तो उस मंजिल ते आ खलोते जिथों दो रस्ते बहंदे आन मेरे इमाम ने जख्मी हाथ नाल मामल दा लड़ हटाए तो रो के आदने अम्मा अम्मा दो रस्ते बहंदे बेटा केड़ा केड़ा अम्मा एक और रस्ता है जड़ा इतों मदीने वेंदा है दूजा वो रस्ता है जड़ा इतों करबला वेंदा है करबला का नाम आए ना अली दी दी ढा निकल गई तो रो के आदि सज्जाद पहले मैंने करबला लै जा अम्मा क्यों मेरी सहन का आवाज है तेरी कसम है इंज लगता है जिमें मेरा हुसैन हाले धुप ते पे उस सज्जाद जब तक पुत्रा दियाँ बेरावान दियाँ कबरां ना वेखा मिन्नत मिलान नहीं होएगा तो करबला का सफर शुरू होया करबला तो बाबू जी एक मंजिल पहले एक बस्ती है उत्थू दे रहण वाले नाम इसका जाफरे पाकां दा मुहिब्बे मालकां दे मन्नण वाले शीए
ਇਹ ਉਸ ਦੌਰ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਤਕੀਏ ਦਾ ਦੌਰ ਸੀ, ਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਮਣ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਸ਼ੀਆ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਪਾਕਾਂ ਦਾ ਕਰਮ ਹੈ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਫੁੜੀ ਵਿਛਾ ਕੇ ਰੋ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਉਸ ਦੌਰ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਸ਼ੀਆ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਰ ਤਨ ਤੋਂ ਜੁਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਫਿਰ ਸ਼ੀਆ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਕਈਆਂ ਬੇਲਚੇ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ 'ਚ ਬਾਹਰ ਦੂਰ ਜਾ ਕੇ ਲੁਕ ਲੁਕ ਕੇ ਛੁੱਪ ਛੁੱਪ ਕੇ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਜਾਫਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਥ 'ਚ ਬੇਲਚਾ ਆਪਣੇ ਬੰਨੇ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਇੰਜ ਰੋਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਵਣ ਦੇ ਬੱਦਲ ਹੋਵਾਂ, ਬੇਵੱਸ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ, ਰੋਂਦੀ ਅੱਖੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਰ 'ਚ ਆਇਆ ਨਾ ਇਸ ਨੂੰ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਤਰਾਏ ਮਾਮਲ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਮਾਮਲ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਅੱਖੀ ਸਾਫ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਅਤੇ ਆਸਮਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਦੇ, ਓ ਮੇਰਾ ਸਮੀਉਨ ਬਸੀਰ ਅੱਲਾ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਨਿਤ ਕਾਫਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਦਨ ਸੁਣ ਸਾਂ ਜੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਅਮਨ ਨੇ ਬਹਾ ਕੇ ਵੱਲ ਗਈਆਂ। ਇਸ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਵਾਲ ਖੁੱਲ੍ਹ ਗਏ, ਵੈਣ ਬੁਲੰਦ ਹੋਏ, ਸੱਜਾਦ ਜੀ ਅੰਮਾ ਬੇਟਾ ਮਾਮਲ ਰੋਕ, ਅੰਮਾ ਹੁਕਮ। ਸੱਜਾਦ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਕਾਣੀ ਉਹ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਇਕੱਲਾ ਪਿਆ ਰੋਂਦਾ ਹੈ। ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਉਸਦਾ ਵੈਣ ਸੁਣਿਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਦਿਨ ਜਾਣਾ ਸੱਜਾਦ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਉਸ ਦੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰ, ਉਸਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਵੇ। ਅੰਮਾ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਰੋਮਣ ਦੀ ਨੀਅਤ 'ਤੇ ਉਹ ਵੇਖਣਾ ਬਈ ਰੋਮਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਕੀ ਹੈ। ਅੰਮਾ ਕਿਉਂ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਸੱਜਾਦ ਤੇਰੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਨ ਰੋਂਦੇ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਸੱਜਾਦ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਰੋਮਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਸੱਜਾਦ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਇੰਝ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ, ਮੈਂ ਖੁਦ ਜ਼ੈਨਬ ਉਸ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਾਂ। ਤੁਰ ਪਏ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਟੁਰਦੇ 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 ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਖਲੋਤੇ, ਹਾਲਤ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਜ਼ਾਨੂ ਬੁਲੰਦ ਨੇ, ਜ਼ਾਨੂਆਂ 'ਤੇ ਹੱਥ, ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਮੱਥਾ, ਚਿਹਰਾ ਇਸ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਕਾਇਨਾਤ ਤੋਂ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆ ਰੋਂਦਾ ਹੈ, ਅੱਖਾਂ ਪਈਆਂ ਵਸਦੀਆਂ, ਚਿਹਰਾ ਹੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਸਾਹਮਣੇ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਖਲੋ ਕੇ ਨਾ ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਦੋਏ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤਰਕੇ, ਰੋਵਣ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਬਹੁਤ ਜੀ ਲਹਿਜੇ 'ਚ ਕਸ਼ਿਸ਼ ਇਤਨੀ ਆਈ, ਇਸ ਅੱਖ ਖੋਲੀਏ ਨਾ ਸਰ 'ਚ ਆਇਆ ਹੈ, ਜ਼ਖਮੀ ਅਤੇ ਨੂਰਾਨੀ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ, ਬੇਵਸ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਦਇਆ ਲੈ ਕਸਲਾਮ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਅੱਲਾ ਬੁੱਢੜਾ ਮੇਰਾ ਹੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਸੱਜਾਦ ਰੋ ਕੇ ਆਦਨੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਏ ਬੁੱਢੜਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਆ, ਆਦੇ ਬਿਮਾਰ ਏ ਤੇ ਹੁਕਮੇ ਖੁਦਾਵੰਦੀ ਏ ਬਿਮਾਰ, ਆਪਣੀਆਂ ਮਰਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਏ ਜਾ ਕਿਸੇ ਹਕੀਮ ਤੋਂ ਇਲਾਜ ਕਰਾ। ਸੱਜਾਦ ਰੋ ਕੇ ਆਦਨੇ ਹਕੀਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀਆਂ ਮਰਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰੇ, ਲੁਕਮਾਨ ਦਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਸਰਦਾਰ ਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਵਾਹਿਦ ਮੈਂ ਆ, ਜਦਣ ਮੈਂ ਮਰਨਾ ਏ ਮੇਰੀਆਂ ਮਰਜ਼ਾਂ ਮੁਕਵੇ ਸਣ। ਸੱਜਾਦ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਿਆ ਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਖੁਦਾ ਤੇਰੇ ਲਹਿਜੇ 'ਚ ਝੂਠ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰੀਫ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਰੁਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਏ ਖੁਦਾ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਚੱਲਾਂ ਜਿੱਥੇ ਲਾ ਇਲਾਜ ਮਰਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੱਜਾਦ ਦਾ ਦਿਨ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਮੁਹੰਮਦ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਜੰਗਲ ਏ, ਜੰਗਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੁਹੱਲਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਆ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਚੱਲਾਂ। ਸੱਜਾਦ ਰੋ ਗਿਆ ਦਿਨ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਲਾਜ ਉੱਥੇ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਵਾਹਿਦ ਮੈਂ ਆ ਜਦਣ ਮੈਂ ਵੰਜਣਾ ਹੈ ਮੇਰੀਆਂ ਮਰਜ਼ਾਂ ਹੋਰ ਵੱਧ ਵੈਸ਼ਣ। ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਲੈ ਜਾ ਮੈਂ ਲਾਹਦੇ ਡਿੱਠੇ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਤਾਲਿਬ ਦੁਆ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨ ਛੋੜ ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰੋਨਾ ਹੈ। ਆਦਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ, ਪੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਡਰ ਗਏ, ਇਸ ਦੀ ਕੰਢ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਗਿਆ ਤੇ ਨਾ ਛੁਪਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਵਧਾ ਰੋਨਾ ਹੈ, ਆਉਂਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਆ, ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੈ। ਮੁਹੰਮਦ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੇ, ਰੋ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਵਾਸਤਾ ਡਾਢਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ, ਹੁਣ ਮੌਤ ਵੀ ਆਵੇ ਤੇ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜੇ ਪੁੱਛ ਲਈ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਆਈ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਸ਼ਬੀਰ ਆਈ, ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਇਸੇ ਜੰਗਲ ਕਰਬੋ ਬਲਾ 'ਚ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਮਾਰਾ ਹੈ, ਸ਼ਾਮੀ ਉਸ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਕੈਦ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਮ ਲੈ ਗਏ ਆਏ, ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕਾਫਲਾ ਡਿੱਠੇ ਮੈਨ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਮਾਮਲ ਯਾਦ ਆਏ ਨਾ। ਸੱਜਾਦ ਆਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫਲਾ ਮੇਰਾ ਹੈ, ਉਸ ਕਾਫਲੇ ਦਾ ਸਲਾਰ ਮੈਂ ਆ, ਸਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰਾਂ ਤਾਈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੁਸਾਫਿਰੋ
सैयदा दे हां मैं मुसाफर आ दे जे मुसाफर है कोई राह पूछने ते पूछ मैं रोवण दे सजाद आ दे मैं वे रोंदे चंगे लगदे ने आदा जी मैं ते अपने पीर शबीर नु रोना ओसले सजाद आ दे मैं भी तेरे पीर शबीर नु रोना फर्क सिर्फ इतना है तू अकबर दे बाबे नु पानी रोना है मैं रात बदा रोना हैरान हो के आदा है तू शिविशियो सैयदा दे हां मैं भी तेरे पीरा दे मनन आला भाई वदा के आदा आ फिर गल ला रल के रोवे ओ खल थई अकबर दा बाबा सजाद रो के आदे ने इथे नहीं ओ जड़ियां मामला च बैठियां तेरे पीरा दे मनन आलियां है ना ओ भी शिकलियां ने रोवणा उस दे आ ना मेरे नाल मामला दे करीब टुर चलिए मुकदीए मेरी मजलिस अगे अगे इमाम ए जमाना पीछे पीछे जाफर मोहम्मद ने टुरदे टुरदे मामल दे करीब आए ना सजाद रो के आदे ने अम्मा मोहम्मद आ गया है मामले च आवाज आया है सजाद ना को वैन हुण करे जड़ा जंगल च करदा है आदा जी मैं ते लख लख बार आखा मेरी ते इबादत है ओ मेरा अल्लाह कोई मुसाफिर वतन ते वल्ले वेंदे ना मेरा अल्लाह मैं कदन सुन सा जो लहरा दियां दियां शाम दे अंबन निभा के वल गया इस पहला वैन कीता है अली दियां दियां दे वैन बुलंद होए मामला च बाल खुल गए ना दूजा वैन कीता है त्रीजा वैन करके चुप करके सोचन लग पे इंज ते सकियां रोंदियां है हैरान होके पे सोचदा ए ओ नो वे जड़ी साल पहले गई है फिर सोच के दे नहीं नहीं इंज नहीं हो सकता ओ ते 53 मामल लेके गई है ए ते कोई अरब दे डाकुआं दे हत्थों लुटे काफले बाजी सोचदा पे या मामले च आवाज आए सजाद जी अम्मा इस नुआक चुप ना करे वैन करे मैं इस दी जन्नत दी जामिना तुर पे मेरे इमाम इस दे कोल खलो के आदे ने वैन कर जन्नत सस्ती हो गई आ शिया सुनिया जन्नत दा नाम आए मोमन मोंदे बाहर मिट्टी ते जान पिया सजाद दे पैर नप के आंदा ओ बंदा ए खुदा मैं सच्ची दसा जेड़ी मामला च जन्नत देंदी है कोई मदीने आली ज़ैनब सजाद रो के ने अखी बंद कर ले 18 मेरा मंदी बहन आई मैं तेरे पीर दा पुत्र सजादा सजाद नाम आया है मोमन मूत मातम करके आता है किवें मन ला मेरा ते 24 साल दा जवान आई तेरी कमर क्यों झुकी हुई है रो रो के पया देने मेरी अकबर कमार हो तरोड़ गया है मेरा थी गया चमन तबा दरबार दी पेशी लानत अल्लाह।